So hello all, in this video let's discuss some other forms of straight line. So first form is slope intercept form. So suppose a straight line is there, ax plus by plus c is equal to 0, right? So slope intercept form is y is equal to mx plus c, right? Any equation y is equal to mx plus c. So when we'll convert this equation into this equation, we'll see that y is equal to, we can write it as y is equal to minus a upon b x plus minus c upon b, right? So this, when this equation will get converted into this form, separating the y, separating this variable and keeping it alone, so this will be written as this form, or we can say m is equal to minus a upon b, and this c, small c, is equal to minus c upon b, right? So this is slope intercept form. Next is intercept form. Intercept means at what points it will intercept on the coordinate axis. So intercept form, right? So intercept form is x upon a plus y upon b is equal to 1. So when this equation will get reduced to this form, right, x upon a, so we can say this can be written as x upon, this can be written as x upon minus c upon a plus y upon minus c upon b. I can also show you how this comes, but it is just, you can also do that. Let's divide this whole equation by c and take this a in division, right, in this way, right? So that is equal to x upon minus c upon a and y upon minus c upon b is equal to 1. So simply we can say a is equal to minus c upon a, small b is equal to minus c upon b. So this is what intercept form. Next is normal form. So normal form, we all know, normal form is x cos alpha plus y sin alpha is equal to p. So simply when we'll reduce this equation to this equation, we'll see that cos alpha is equal to minus a upon square root of a square plus b square. Similarly, sin alpha is equal to minus b upon square root of a square plus b square, right? And p is equal to c upon square root of a square plus b square. So these things we have to remember. Whenever we have to write down, any equation is given and we have to write down in normal form, then we can use these formulas to substitute it into this form. So x cos alpha plus y sin alpha is equal to p. Next is distance of a point from a line. So distance of a point from a line, right? If a point is given to us and we have to find out the distance of that particular point from the line. Now suppose the line is ax plus by plus c is equal to 0, and the point is any point we can take p x1 comma y1, right? And distance is small d. So we'll see that the formula for it is d is equal to modulus of a x1 plus b y1 plus c divided by square root of a square plus b square. These all things we will do in the questions. That time it will be more clear. Just put these points into this equation and divide it by square root of a square plus b square.
दैट इज़ अ डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट फ्रॉम अ लाइन. नेक्स्ट इज डिस्टेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइंस. सो डिस्टेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइंस, राइट. सो डिस्टेंस बिटवीन टू पैरेलल लाइंस, सपोज देयर आर टू पैरेलल लाइंस वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी वन. नाउ पैरेलल लाइंस विल हैव इक्वल स्लोप वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी टू, राइट. सो ओनली दिस थर्ड पार्ट इज डिफरेंट, कॉन्स्टेंट पार्ट इज डिफरेंट इन टू पैरेलल लाइंस. सो डिस्टेंस बिटवीन दैम डी इज इक्वल टू मॉडुलस ऑफ सी वन माइनस सी टू डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ वन प्लस एम स्क्वायर. मॉडुलस ऑफ सी वन माइनस सी टू डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ वन प्लस एम स्क्वायर. सो दिस इज द फॉर्मूला फॉर इट, राइट. सो दीज आर ऑल अबाउट द फॉर्मूला पार्ट एंड नाउ लेट्स स्टार्ट द एक्सरसाइज. एक्सरसाइज 24D, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट. रिड्यूस ईच ऑफ द फॉलोइंग इन टू स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म. सो वन पार्ट आई विल डू, अदर पार्ट यू विल डू. सेकेंड पार्ट आई एम डूइंग 3x माइनस 5y इज इक्वल टू 6. सो एक्सरसाइज 24D, फर्स्ट क्वेश्चन सेकेंड पार्ट. 3x माइनस 5y इज इक्वल टू 6. सो वी हैव टू कन्वर्ट इट इन टू स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म. नाउ स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म वी हैव टू कन्वर्ट. सो फ्रॉम द इक्वेशन वी नो दैट इक्वेशन ऑफ अ लाइन इज ax प्लस by प्लस c इज इक्वल टू 0. सो हेयर a इज इक्वल टू 3, बी इज इक्वल टू माइनस 5 एंड सी इज इक्वल टू माइनस 6, राइट. सो स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म इज y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, राइट. सो हाउ टू गेट द स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, राइट. डायरेक्टली वी कैन डू विदाउट द हेल्प ऑफ द फॉर्मूला द सेपरेट इट. सो दिस कैन बी रिटन एज, यू कैन डू विद द हेल्प ऑफ फॉर्मूला ऑल्सो, यू कैन डू डायरेक्टली ऑल्सो. 3x माइनस 6 इज इक्वल टू 5y, और डिवाइडिंग द होल इक्वेशन बाय 5, 3x अपॉन 5 माइनस 6 अपॉन 5 इज इक्वल टू y. सो वी कैन से y इज इक्वल टू 3x, 3 अपॉन 5x माइनस 6 अपॉन 5. सो दिस इज स्लोप इंटरसेप्ट फॉर्म, वेरी इजी. यू कैन यूज द फॉर्मूला ऑल्सो एंड यू कैन गेट द वैल्यूज, द फॉर्मूला विच वी हैव डिस्कस्ड. नेक्स्ट सेकेंड क्वेश्चन सेकेंड पार्ट वील डू. रिड्यूज ईच ऑफ द फॉलोइंग इन नॉर्मल फॉर्म and find the length of the perpendicular from the origin to the line, right. So 4x, 3x plus 4y is equal to 12. So 3x plus 4y is equal to 12. Now normal form we have to convert, right. So we can say this can be written as 3x plus 4y minus 12 is equal to 0, right. 3x plus 4y minus 12 is equal to 0. Now normal form we know cos alpha is equal to, okay, this form when equated, so a is equal to ax plus by plus c. So a is equal to 3, b is equal to 4 and c is equal to minus 12, right. So cos alpha is equal to minus of a upon square root of a square plus b square, so which is equal to minus 3 upon square root of 3 square plus 4 square. So minus 3 divided by square root of 9 plus 16. Minus 3 upon 9 plus 16 is 25 square root. So which is equal to minus 3 upon 5. So cos alpha is minus 3 upon 5. Similarly sin alpha minus b upon square root of a square plus b square. So a square plus b square is 5, so minus b is minus 4 upon 5, right. Similarly p is equal to c upon square root of a square plus b square. So c value is minus 12 here, minus 12 upon 5. Now you can put these values into this normal form, x cos alpha plus y sin alpha is equal to p, right. So actually there is a mistake, I have taken this third question second part.
सो इट्स नो सच प्रॉब्लम इन्वॉल्व. यू कैन डू दीज बोथ पार्ट्स योर सेल्फ इन दिस वे ओनली, राइट? फ्रॉम हेयर दस वी नो दैट पी वैल्यू इज -12/5. सो पुट द वैल्यू. सो एक्स कॉस अल्फा प्लस वाई साइन अल्फा इज इक्वल टू -12/5, राइट? दिस इज द थिंग. नेक्स्ट टेन अल्फा वैल्यू विल बी, सो टेन अल्फा इज इक्वल टू साइन अल्फा अपॉन कॉस अल्फा. सो साइन अल्फा इज -4/5 अपॉन -3/5. 5 to 5 कैंसिल, -1, दैट इज 4/3. सो टेन अल्फा इज 4/3 एंड दिस इज द रिक्वायर्ड नॉर्मल फॉर्म, राइट? एंड परपेंडिकुलर डिस्टेंस विल बी 12/5, मॉड्यूलस ऑफ 12/5. वी कैन नॉट टेक नेगेटिव वैल्यू ना, दैट विल बी मॉड्यूलस ऑफ 12/5. सो दैट इज 12/5 पी वैल्यू विल बी. नेक्स्ट क्वेश्चन इज रिड्यूस द फॉलोइंग इन इंटरसेप्ट फॉर्म एंड फाइंड द इंटरसेप्ट ऑन एक्स एक्सेस. सो √3x प्लस वाई प्लस 2 इज इक्वल टू 0. सो वी नो दैट इंटरसेप्ट फॉर्म इज वॉट, एक्स अपॉन ए प्लस वाई अपॉन बी इज इक्वल टू 1. सो वी हैव टू गेट 1 ऑन राइट हैंड साइड. सो वैन वील रिड्यूस दिस, √3x प्लस वाई इज इक्वल टू -2, डिवाइडिंग होल इक्वेशन बाय -2. सो √3x अपॉन -2 प्लस वाई अपॉन -2 इज इक्वल टू 1, राइट? नाउ व्हाट वी कैन डू, वी कैन राइट डाउन दिस एज एक्स अपॉन -2 अपॉन √3, टेकिंग दिस √3 इन डिवीजन, प्लस वाई अपॉन -2 अपॉन 1, राइट? नो मैटर्स, इज इक्वल टू 1. सो ए वैल्यू इज इक्वल टू, दैट मीन्स एक्स इंटरसेप्ट. सो ए इज इक्वल टू -2/√3, बी इज इक्वल टू -2. सो दिस इज द रिक्वायर्ड इक्वेशन. नेक्स्ट इज क्वेश्चन नंबर फोर्थ. सो क्वेश्चन नंबर फोर्थ इज फाइंड द डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट -1,1 फ्रॉम द लाइन 12 (x + 6), 12 (x + 6) एंड इज इक्वल टू 5 (y - 2). सो जस्ट सिंप्लीफाई दिस इक्वेशन फर्स्ट. 12 x + 12 = 72, 5 y - 10, राइट? सो वी कैन से दिस विल बी 12, टेकिंग एवरीथिंग ऑन लेफ्ट हैंड साइड. सो 12 x - 5 y, 72 + 10 = 82, इज इक्वल टू 0. नाउ वी नो दैट इक्वेशन डिस्टेंस ऑफ अ पॉइंट फ्रॉम अ लाइन इज ax1 + b y1 + c डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ ए स्क्वायर प्लस बी स्क्वायर, राइट? सो ax1, राइट? सो ए इज हेयर ए इज 12, x1 इज -1 प्लस बी, बी इज इन द इक्वेशन बी इज -5 (1) प्लस सी इज 82 डिवाइडेड बाय मॉडुलस ऑफ दैट डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ 12² + -5² राइट? सो मॉडुलस ऑफ -12 - 5 + 82 डिवाइडेड बाय स्क्वायर रूट ऑफ 144 + 69 + 25. सो 82 - 17, 82 - 5 = 77 एंड 77 - 12 = 65 डिवाइडेड बाय दिस इज रूट ऑफ 169. सो 65 / 13 विच इज 5 units. सो डिस्टेंस ऑफ -1,1 फ्रॉम दैट गिवन लाइन इज 5 units. दिस इज आवर आंसर. नेक्स्ट इज फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द फुट ऑफ परपेंडिकुलर फ्रॉम द गिवन लाइन. ओके, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द फुट ऑफ परपेंडिकुलर फ्रॉम पी टू द लाइन दिस. ऑल्सो फाइंड द इक्वेशन ऑफ द परपेंडिकुलर. सो पी इज अ पॉइंट
टू कॉमा थ्री, फ्रॉम दिस पॉइंट वी हैव ड्रॉन अ परपेंडिकुलर ऑन द लाइन वाई इज इक्वल टू 3x + 4। नाउ सपोज दिस इज दैट लाइन, राइट, लेट जस्ट सपोज दिस इज द लाइन एंड पी इज 2,3 समवेयर हेयर एंड वी हैव ड्रॉन अ परपेंडिकुलर ऑन इट इन दिस वे। फाइंड द कोऑर्डिनेट ऑफ द, सो वी हैव टू फाइंड आउट द कोऑर्डिनेट ऑफ दिस फुट, राइट। सो इक्वेशन ऑफ द लाइन इज वाई इज इक्वल टू 3x + 4, स्लोप m1 इज इक्वल टू 3। नाउ द पॉइंट इज 2,3, राइट। नाउ लेट दिस पॉइंट बी h,k, राइट। लेट द रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स बी h,k, राइट। द फुट ऑफ परपेंडिकुलर इज h,k। सो स्लोप ऑफ द सेकेंड लाइन, सो m2 विल बी इक्वल टू y2 - y1 अपॉन x2 - x1। सो y2 इज k - 3 अपॉन x2 इज विच वन, ओके, h - 2, राइट, h - 2। नाउ दिस इज द स्लोप ऑफ दिस लाइन। नाउ बोथ द लाइन्स आर परपेंडिकुलर, सो वी कैन से m1 m2 इज इक्वल टू -1। पुट दिस वैल्यू, m1 इज 3, m2 इज k - 3, h - 2 इज इक्वल टू -1। सो 3k - 9 इज इक्वल टू -h + 2, राइट। दिस इम्प्लाइज 3k + h इज इक्वल टू 9 + 2 = 11। सो दिस वन इक्वेशन वी हैव गॉट। सेकेंडली वी नो दैट h,k लाइज ऑन दिस लाइन, सो पुटिंग द वैल्यू इन टू दिस इक्वेशन, सो वाई इज इक्वल टू 3x + 4, वी कैन से h,k लाइज ऑन दिस इक्वेशन। सो दिस इम्प्लाइज इन प्लेस ऑफ वाई वी कैन पुट k इज इक्वल टू 3h + 4, बिकॉज दिस इक्वेशन विल ऑल्सो सेटिस्फाई दीज पॉइंट्स, बिकॉज दीज पॉइंट्स लाइज ऑन दिस लाइन। नाउ पुटिंग द वैल्यू ऑफ k, दिस इज इक्वेशन सेकेंड, सो फ्रॉम 1 and 2 वी कैन से 3(3h + 4) इज इक्वल टू, सॉरी, 3(3h + 4) प्लस h इज इक्वल टू 11। 9h + 4 = 12 प्लस h इज इक्वल टू 11। 9 + 1 = 10h इज इक्वल टू 11 - 12 विच इज -1। सो h इज इक्वल टू -1/10, राइट। सिमिलरली पुटिंग द वैल्यू ऑफ h इन टू द सेकेंड इक्वेशन, सो k इज इक्वल टू 3h + 4, 3(-1/10) प्लस 4, टेकिंग एलसीएम 10 -3 + 40, 37/10। सो द रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स इज, सो रिक्वायर्ड कोऑर्डिनेट्स h,k इज इक्वल टू -1/10, 37/10। इन दिस वे वी हैव डिटरमाइंड द वैल्यूज। सिंपली व्हाट वी हैव डन, वी नो दैट दिस पॉइंट ड्रॉज अ परपेंडिकुलर ऑन दिस लाइन, सो लेट द कोऑर्डिनेट ऑफ द फुट ऑफ परपेंडिकुलर इज h,k। सो फर्स्ट वी हैव डिटरमाइंड द स्लोप ऑफ दिस लाइन एंड देन स्लोप ऑफ दिस लाइन एंड यूज दिस फॉर्मूला, राइट। सो आफ्टर दैट वी नो दैट h,k लाइज ऑन दिस लाइन, सो h,k विल सेटिस्फाई द इक्वेशन ऑफ दिस लाइन ऑल्सो। सो पुटिंग h,k इन टू दिस लाइन वी गेट अनादर इक्वेशन, दिस वन। सॉल्विंग दीज टू इक्वेशन वी गॉट h एंड k, दैट्स वॉट वी हैव डन, सिंपल। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 6, फाइंड द एंगल बिटवीन द लाइन्स, y इज इक्वल टू, सॉरी, y - √3x - 5 इज इक्वल टू 0 एंड √3y - x + 6 इज इक्वल टू 0। सो दीज आर सम इक्वेशंस, सो वी हैव टू फाइंड आउट द एंगल बिटवीन दैम। सो फॉर्मूला फॉर दैट इज tan थीटा इज इक्वल टू m2 - m1 अपॉन 1 + m1 - m2, राइट, मॉड्यूलस ऑफ दिस। दिस इज द फॉर्मूला।
So m2 we can determine, m1 we can determine, and putting the value we'll get the answer. So m2 is what? If we see from here m2, okay, slope, and just convert this, y is equal to root 3x plus 5, first equation. So m1 is equal to root 3. Similarly, y is equal to, from this part, y is equal to x upon root 3 minus 6 upon root 3. So m2 is equal to 1 by root 3. So simply put this m1 and m2 into this equation, you will get the answer, right? Put m1 and m2 into this formula. Tan theta is equal to m2 minus m1 upon 1 plus m1 m2, and you will get the answer, right? So substitute these values into this formula and get the answer. So thank you. That's all for this video. In the next video, we'll be covering further questions. So it would be better if you see it first. So question number 7th, 8th, 9th, 10th, 11th, 12th we'll do in the next class. So thank you for watching it.